एक बार बाल हनुमान जी और उनके मित्र एक चिड़िया और उसके दो छोटे बच्चों की देखभाल कर रहे होते हैं। तभी हनुमान जी को लगता है कि चिड़िया भूखी होगी। तब हनुमान जी अपनी माँ के हाथों से बनी आटे की गोलियां लेकर आते हैं और अपने मित्रों के साथ चिड़िया को आटे की गोलियां खिलाने लगते हैं। ये सब देखकर हनुमान जी और उनके मित्र बहुत प्रसन्न थे। तभी एक बाज की नज़र चिड़िया के मासूम दो बच्चों पर पड़ती है और वह उनमें से चिड़िया के एक बच्चे को अपने पंजों में जकड़कर उड़ जाता है। तब यह देखकर हनुमान जी और उनके मित्र परेशान हो गए। तभी उनके सभी मित्र हनुमान जी से कहते हैं, मारुति अब तुम ही कुछ कर सकते हो, जाओ मारुति जाओ, बचा लो उस चिड़िया के बच्चे को। तब हनुमान जी बिना देर किए हवा में उड़कर उस बाज के पीछे लग जाते हैं और बहुत तेज़ी से उस तक पहुंच जाते हैं। तब वह बाज घबराकर चिड़िया के बच्चे को छोड़ देता है, जिससे वो बच्चा नीचे गिरने लगता है। तभी हनुमान जी उस बच्चे को अपने हाथों में पकड़कर बचा लेते हैं और वापस उसके घोंसले में छोड़ देते हैं। तो दोस्तों, हनुमान जी के सच्चे भक्त वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें।